भाई आज हमारे पास ये स्पीकर आया हुआ है, ये वर्क नहीं कर रहा है। तो हम इसे आज ओपनिंग करके इसको रिपेयर करेंगे। तो हम इसे आज ओपनिंग करने जा रहे हैं। देख सकते हैं कि मैंने ये खोल दिया है स्पीकर अपना। इसमें फॉल्ट भी हमें पता लग गया है। तो ये बैटरी में से ये तार निकली हुई है रेड वाली, जिसके कारण ये बाजा नहीं बज रहा है। तो मैं इसकी तार जोड़ के शोल्ड करके दिखाता हूँ। चलो मैं टच ही कर लेता हूँ यार। जैसे कि ये तार टच कर दिया है, आप देख सकते हैं ये डेमो मैंने तार टच करके ये ऑन भी कर दिया है। देख सकते हैं भाई, इसमें ये फॉल्ट था तो हमने इसको सॉल्व करना है। तो इसको अब सोल्डिंग करने जा रहे हैं। कर दिया है, इसमें ग्लू गन लगा के इसमें सारे स्पीकर में ये सारा पुर्जा सेट कर दिया है। अब इसे हम पैक करके दिखाएंगे आपको। हमारा